वेरी हैप्पी या बहुत बहुत खुश हो It's a gift. Yeah. Like the most important thing is that he showed, it's a gesture, it's a very sweet gesture from him. That means we are all are very happy. So usse pata chalta na ki sab kitna khush hain. Right? Surprise tha nahi tha, ye bata. A superb surprise tha, I didn't know that he's going to do that. See, movie banne ke baad movie hum sabko bahut pasand aayi thi aur कुछ कॉन्फिडेंस था कि ये फिल्म एक हद तक बिजनेस करेगी, लेकिन थोड़ा बिजनेसमैन के हिसाब से एक कंफ्यूजन भी रहती है हमेशा, थोड़ा सा आप शेकन अप रहते हैं कि पब्लिक को किस तरीके से किस लेवल तक पसंद आएगी, लेकिन ये जो इंसान मेरे साथ खड़े हैं ये मुझे फुल कॉन्फिडेंस देते रहे। मैंने कहा वो तो मुझे हर डायरेक्टर देता है, लेकिन आप इतना कॉन्फिडेंस दे सकते, बट आई रियली रिस्पेक्ट दैट थिंग कि ये मतलब ट्रूली कॉन्फिडेंट, एक पता ना घमंड से कॉन्फिडेंट वो नहीं, एक जो कि ही न्यू थे इन्होंने, हाँ कैसे कि मैंने इतनी अच्छी पिक्चर बनाई है कि ये इट कैन नॉट गो रॉन्ग। See, you can't set a target like that. See, honestly, what has happened today is that if you see, 100 crore is nothing today. It's a matter of perspective, right? There are films which have done 400 crores also. It's always with respect to what is the size of your film that success is defined. You know, if you make a film in 5 crores, right? Even if it does 25 crores, it's a bigger success than a 100 crore film doing 150 crores. So that is the whole point. So numbers in that sense do not matter. What matters is that there is a great return on the investment, which in this case is almost like more than 100%. So which is a great thing. So whether now it does 90 or it does 110 is immaterial. See, you can't make a film thinking of a sequel in mind. You can never design a film thinking that I'm going to do a sequel to it. What always happens is that you do a film and then later you explore the possibility. So now everyone after watching the film is saying that there could be a sequel to it. Yes, there can be a sequel to it. There can be a true sequel, there can be a sequel to Spirit. But it's not something that you decide beforehand ki hum film bana hi is perspective se rahegi, iski toh ji sequel banegi. Waisa kabhi hota nahi hai. Aap ek kahani apne aap mein likhte ho. और जब चलेगी तब बनेगी ना सीक्वल, तो ये पता नहीं होता किसी को चलेगी नहीं चलेगी क्या। वो मैं सोचता, लेकिन वो इट्स अ होप। हां मुझे भी तो आपने कहानी सुनाई, मैंने बेच है। सी व्हेन आई सोल्ड इट टू हिम, आई सोल्ड इट विद द थिंग कि इसकी सीक्वल भी बन सकती है, बट दैट्स मोर ऑफ अ सेलिंग पॉइंट। बट इनफ एज अ फिल्म इट नीड्स टू बी कंप्लीट ऑन इट्स ओन, एंड देन व्हेन अ फिल्म इज रिसीव्ड अ सर्टेन वे, अब वो लोगों को बहुत पसंद आती है। मेरा अपना मानना यह है कि सीक्वल तब बनाओ जब ना फिल्म देखने के बाद लोगों की तरफ से ये बात आए कि इसकी सीक्वल बनेगी क्या। अगर ये सवाल ही लोग नहीं पूछ रहे कि क्या इसकी सीक्वल बनेगी, यानी कि इसकी सीक्वल का कोई तुक नहीं है। वी वे या सी आई विल नॉट लाइक यू, आई विल टेल यू द ऑनेस्ट ट्रूथ। सीक्वल्स आर लाइक सेफ्टी नेट, सीक्वल्स आर लाइक योर ट्रम्प कार्ड, सीक्वल्स आर यू नो यू डू योर सिनेमा and then there is a place of sequels because you know that this is a product that people have liked and you will always get time for safety. You know, in life not everything goes right. You know, you make films, some go right, some go wrong. So sequels give you that cushion to go back to your comfort space and, you know, become viable again. At the same time, sometimes when you're free you feel that okay, I have 8 months, not him, okay, and you feel ki you know ek penthouse khareedna hai to chalo sequel bana lete hain. So अलग अलग रीजंस की वजह से लोग सीक्वल बनाते हैं। माय होल लॉजिक इज आई डोंट वांट टू डू अ सीक्वल टिल आई एम वेरी श्योर ऑफ द फैक्ट दैट आई विल बी एबल टू सरपास द फर्स्ट वन। इफ यू कांट सरपास द फर्स्ट वन देन लेट इट बी। लोग कम से कम एक याद रखेंगे, अच्छे से याद रखेंगे। आप दूसरी बनाने जाओ उसमें फ्रेंचाइजी भी खत्म हो जाए और आप पहली वाली का भी नाम खराब हो जाए, उसका कोई फायदा नहीं। आपको सेट पैटर्न तो है ही नहीं कि 1.5 साल मानिए 2 साल मानिए, जब आ जाए जब आ जाए। ब्रांड इतनी बड़ी हो जाती है जब तक राइट स्टोरी आती नहीं। तो गोलमाल वाज आफ्टर 7 इयर्स। तो सी पंचनामा 1 पंचनामा 2 के बीच में देयर वाज अ गैप ऑफ 4 इयर्स, राइट? एंड आई रियली थिंक दैट बिटवीन एनी सीक्वल देयर शुड बी गैप ऑफ एटलीस्ट 3 इयर्स, अदरवाइज मीठे की तरह होता है।
आप गुलाब जामुन एक खाओगे अच्छा लगेगा, डेढ़ खाओगे अच्छा लगेगा, दो दूसरे तक आते आते कई बार लगता है ना कि ज़्यादा ही मीठा हो गया, जो पहला खाने में स्वाद आया था वो भी चला जाता है, तो वो नहीं होना चाहिए सीक्वल्स के। मेंटालिटी हर जगह व्यूअर्स की कनेक्ट करती है पूरे वर्ल्ड में, सिर्फ वहाँ पे नहीं, पाकिस्तान में नहीं, दुबई में भी बहुत अच्छी जा रही है फिल्म, क्योंकि इंडियन ऑडियंस जो कनेक्ट कर रही है हर जगह, मतलब उनके दिल तो सेम ही होते हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से दे आर गेटिंग कनेक्ट। ऑल्सो एंटरटेनमेंट इज वन थिंग, सी लाइक वी हैव ग्रोन अप ऑन इंग्लिश शोज, राइट, द शोज विच आर हिट इन द वेस्ट आर हिट हियर ऑल्सो, इट्स अबाउट, सी इट इज अ थिंग विद ह्यूमर, that today with the world so exposed to the universal content, if your film is universal, if your content is universally entertaining, then it will get, people will get entertained anyway. Especially Pakistan mein to kya hai ki this is a language they understand, this is the language which is common for them. And they have been, in fact, like they depend lots of on our film. Yeah, it is, their industry is actually dependent on Bollywood. Haan, the flavor is such that it is easier for them to understand and appreciate. यार मैंने प्यार को डिफाइन किया ही नहीं है, मैं तो एक्चुअली क्या करता हूँ कि जैसे आप हो और आप मेरे दोस्त हो और आपको प्यार व्यार होता है, तो मुझे ना बाहर खड़े होकर मजाक उड़ाने का शौक है, क्योंकि क्या होता है आदमी खुद केले के छिलके पे गिरता है तो टूटती है, तो किसी को हंसी नहीं आती, लेकिन आप गिरोगे तो मुझे हंसी आती है, तो मेरा अधिकतर सिनेमा इज अबाउट ऑब्जर्वेशन, आई सी समथिंग, ओके आई सी द स्टोरीज ऑफ पीपल अराउंड मी एंड आई एग्जैजरेट देम, मैं ये भी नहीं कहता हूँ ये रियल है, what happens is cinema is what, exaggeration, see either it's realistic or it's an exaggeration of reality, so my cinema in a way is an exaggeration of a certain situation that I see from a certain perspective for fun. And something you tried with the title also, Tung Twister, yeah, so obi logo ne accepted and maybe it's kind of an opening for other people also, giving an example, you know, are yaar dude bhone paise rakha, see I'll tell you what happens is when something goes right then everything about it goes right. When a film doesn't work, you will, you, it would have been the same when the same place in you the success party nahi hoti, lekin sawal ye rahe hota ki ye na title wrong tha, is wajah se in chali log bol nahi paaye, log ticket nahi mang paaye, jab kuch chalta hai na to uske bare mein fir sab kuch chalta hai. The truth is Sonu Ki Duty Ki City kyun, kyunki mujhe title nahi aa raha tha, maine bahut socha film kis bare mein hai, फिर मैंने सोचा फिल्म किसके बारे में, सोनू के टीटू के और स्वीटी के, राइट, सोनू टीटू स्वीटी ट्रांसलेटेड टू हिंदी, सोनू के टीटू की स्वीटी, द सेम थिंग हैपेंड विद मी पंचनामा आल्सो, इन प्यार का पंचनामा मैंने कैप्ट द टाइटल प्यार का पंचनामा, वायकॉम डिड अ रिसर्च एंड हाउ गुड द टाइटल इज एंड फ्रॉम एवरीवेयर द रिस्पॉन्स वाज द वर्स्ट टाइटल एवर, ओके एंड दे हैड एन ऑप्शन ऑफ अ फ्यू टाइटल्स फॉर मी, सो दीज आर द टाइटल्स यू नो विच शुड बी द टाइटल्स. And my whole thing was, nahi yaar, pyar ka panchnama is a title. But the thing was that no one will understand what panchnama is. No one will understand what panchnama is. My whole logic was, if people will like the film, they will themselves, you know, try to figure out what panchnama is. So again, ab uske baad panchnama ek phrase ban gaya. A radio show aa raha hai pyar ka panchnama naam se. Log headlines suna lete hain panchnama ki. To wo kya hai? Jab cheez chalti hai na, to uske baare mein phir har cheez sahi lagti hai. एक लाइन में सुनाते हैं बस, उसके बाद बस इसमें भी उसमें भी कॉन्फिडेंस. सी क्या है, वी हैव अ, व्हाट इज द बेसिस ऑफ दिस रिलेशनशिप, द बेसिस ऑफ दिस रिलेशनशिप इज दैट ही डज नॉट एंटर माय वर्क, आई डू नॉट एंटर हिज, एंड दैट्स द होल लॉजिक, बिकॉज सिनेमा इज समथिंग दैट ना यू कैन सी, यू मे रीड अ स्क्रिप्ट 10 times, यू कैन ट्राई टू फिगर आउट बिटवीन 100 scripts, व्हाट हैज टू गो राइट गोज राइट, व्हाट हैज टू गो रॉन्ग गोज रॉन्ग. So it's about a belief system. He believes that it is my job, so he lets me do it. His thing is, हाँ बहुत अच्छा है आप करो, right? I let him do his job. तो वो तो यहाँ equation ही नहीं है कि script आएगी और फिर discussion होगा और उसमें क्या होगा, है ही नहीं. My last question, हो नहीं सकता ना. See, it's not an anti-love film. See, for प्यार का पंचनामा to happen, what is the basis of प्यार का पंचनामा? प्यार का पंचनामा is प्यार का पंचनामा. Right, this film is not about that.
इसमें हम प्यार के बारे में कुछ अगेंस्ट तो बोल ही नहीं रहे ना, इट्स अ फाइट बिटवीन दोस्त एंड लड़की कि दोस्त या लड़की, तो वो सब्जेक्ट ही, सब्जेक्ट मैटर ही ऐसा नहीं है जो उस चीज़ को सपोर्ट करता। और अब एक और बात भी सोच के देखो, पंचनामा 3 नाम रख देते, लोग बोलते मैं पंचनामा ही बना सकता हूँ, आज इसका अलग नाम है फिर भी चल गई ना, ऐसा तो नहीं है कि लोग सिर्फ पंचनामा ही देखना चाहते हैं। देखिए जन्मो जन्मांतर का रिश्ता तो बाप बेटे का नहीं होता इस दुनिया में, करेक्ट। मुद्दा क्या है कि हम लोग ना, आर एसोसिएशन इज नॉट एन एसोसिएशन ऑफ पेपर वर्क, our association is not an association of agreements, the whole idea is I like working with him, he likes working with me, hamare beech mein koi matter hi nahi hai, matlab we have said it earlier also, till now me and him haven't had a meeting which is more than 15 minutes long, and normally also all the work that we have discussed is probably over lunches, so it's just the ease that we have between us in terms of working which has created this association, and till he's liking working with me and I'm liking working with him, there is no reason to not work together. Krishna ji, last year one of your films in the media did exceptionally well. Is it time for constant prayers for Irfan, and if you could like to share anything about him because you have been close to him? Sumit ji, hum iske bare mein baat na kar rahe, it's a success party. See, it's a sensitive thing, but he's definitely, our wishes are with him. He will definitely get recovered soon. He's going for his treatments out of India, and जल्द से जल्द हम यही दुआ करते हैं कि वो जल्दी से वापस आए और अपना काम शुरू करें जिसके साथ उनको बहुत ज़्यादा प्यार है। अभी हाल ही में हमारी जब उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने हमारी फिल्म आ रही है ब्लैकमेल, उन्होंने हमें यही बात बोली कि इसको आप प्रॉपरली रिलीज़ कीजिए। अनफॉर्चुनेटली अभी वो हमारे साथ नहीं उसमें शामिल हो सकते बिकॉज ऑब्वियसली हिज हेल्थ कम फर्स्ट, सो बट सून वो हम उम्मीद करते हैं वो सब जल्दी वापस आ जाएंगे अपना ट्रीटमेंट का। ब्लैकमेल का क्या आपने सोचा है? वो हम 6 अप्रैल को रिलीज कर रहे हैं फिल्म एज पर शेड्यूल। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू गाइस। थैंक यू। थैंक यू। The best feeling is every day the numbers are there and still people are giving good response and everybody is watching it twice, thrice, I think 4 times also. So सबसे बड़ी बात ये है कि अगर आज हम कल का भी अगर देखा तो हमने देखा ना 2.5-3 करोड़ तो जाता ही है और बहुत प्यार दिया है लोगों ने और बस ऐसे ही हमको प्यार देते रहे हर पिक्चर में। मेरे को सबसे यही कॉम्प्लीमेंट मिलता है कि यार तुम बहुत क्यूट हो, तुम बहुत क्यूट थे पिक्चर में और मैं चाहती हूँ कि सारे लड़के ऐसे ही हों, तो मैं भी दुआ करता हूँ कि सारे लड़के ऐसे हों। सर ये क्या है कि देर आर थिंग्स हैपनिंग, देर आर प्रोजेक्ट विच आर हैपनिंग विच विल बी, आपको जल्दी कुछ ना कुछ सुनने मिल जाएगा, बट उस टाइम पे मुझे पता था कि आई शुड लिटिल वेट बिकॉज आई नो लवशर इज मोर लाइक अ बिग ब्रदर टू मी और मिस्टर मेंटर, तो उन्होंने हमेशा मुझे एक एडवाइस और वो सारी चीज़ें दी हैं जिसकी वजह से आज भी मैं उसी चीज़ों पर हूँ, तो दैट इज़ द थिंग एंड आई यू जस्ट वेट एंड वॉच एंड वेट फॉर द सरप्राइजेस। लव सर और किसी या yeah, yeah. यार द थिंग इज एवरीबडी इज हैप्पी इवन फॉर दैट मैटर ओमकार एंड वर्ल्ड विद मी लॉन्ग बैक और वो बहुत खुश है, ही वाज जस्ट वेटिंग फॉर द मूवी की अपनी टीम है और जब टीम अलग अलग प्रोजेक्ट करती है वो ज़्यादा बेटर होता है और एवरीबडी इज हैप्पी फॉर ईच अदर and I am even happy that whatever he is doing is super super. Hello sir, kaise ho? Good evening to you. The first reaction of the scene in the film and how you pehli cheez to kya hai na, when you see a film
When you shoot, you know what you have done. When you see a film, you get to see others also. So I think wo jo family, Karthik, Nusrat, we all were together aur wo scenes dekhne mila and it was very good. Even everybody has performed so good that I was overwhelmed. At the same time, Alok sir, jino sabne apne apne character jo play kar rahe hain, wo dekhne ka maza hi kuch alag. सर वो ये बहुत अच्छा सवाल है और इसका जवाब सिर्फ आपको एक इंसान दे सकता है, लव सर. सर ये तो मेरे को नहीं पता, ये मेरे को तो कोई आइडिया नहीं, बस मुझे ये पता है ऑलवेज देयर, जब भी बोलेगा तो मिला लो. यार सबसे पहली बात तो कि कंटेंट इंपॉर्टेंट है, हमें कंटेंट पता था कि ये अलग है, अच्छा है, एंड इट्स ऑल्सो फॉर द फैमिली ना, तो द होल द मासेस दे गो टू रीच टिल मासेस. और प्लस गाने पे हमें बहुत बड़ा एक कॉन्फिडेंस था क्योंकि हनी जी हैं और उनके गाने हर कोई पसंद करता है, हर गाड़ी में बजते हैं. प्लस अगर आप कोई भी टोटे टोटे या सुबह सुबह या कौन नच रही, आप कहीं में भी लगाओ सब नच रहे हैं, तो दैट इज हैपनिंग. थैंक यू सर, थैंक यू, लव यू टॉकिंग. I haven't got the chance to see it yet, but definitely I'm going it tomorrow because as of now we were so busy with Hey Story 4, which just got released on this weekend, actually on Friday, and we are getting amazing response from Hey Story 4 too. And thank you so much everyone for loving it because it's my debut and I'm getting so much love from everyone. Thank you so much. And yes, we are here for Sonu Ke Jeetu Ki Seedhi and everyone is appreciating it, and here I am also to actually celebrate the success of Sonu Ke Jeetu Ki Seedhi, and definitely I'm going tomorrow and watch the movie and I will share my views again. Thank you. Thank you. For His Story? Yes, I am happy. We are getting an amazing response. Even the critics, they are also liking it, and best part is they are liking my performance, and I was very nervous about that because it's my debut. But they all are really appreciating it and I'm really happy. Even the collections are amazing. Even I'm getting personally so many messages from people and everyone is loving it, and I think I'm blessed to get so much love. Thank you. Next movie, Nastik, is coming with Arjun Rampal ji. That movie might get by end of this year. We're still shooting for that. And besides that, I keep on doing my Punjabi movies. I'm basically from Punjab and I'm shooting for Gulam right now. I'm starting another Bollywood project by end of April, which I will announce for this week. It's Nastik. Nastik. I wasn't very active before, but I think I got active more right now. And yes, I am acting on social network, and my Instagram ID is Ihana Jilan. I'm on Snapchat, again Ihana Jilan. I'm on Twitter, that's Ihana Profile. Mostly people get confused on Twitter because it's not Ihana Jilan, it's Ihana Profile. And I'm getting amazing messages from people on my Instagram messages or even on Twitter. People are reposting my posts, which is amazing, and I think I'm very happy to get all the response from people. Thank you. Thank you. Yes, I think that being part of the fraternity, I hope that we have lots and lots of box office hits. But not just that, I think the most important thing is that this is a, you know, upcoming stars film, you know, with Karthik and Nusrat. So I think that it's very important for newcomers to have this kind of success, because that gives us, I'm also a newcomer, it gives us a lot of strength. Yes, I have seen the film and I really enjoyed it. इस फिल्म में बहुत सारे पंच लाइन्स हैं और ये बिल्कुल यूथ सेंट्रिक फिल्म है, और इसीलिए आज इतनी सक्सेस पार्टी हो रही है उसके लिए, बिकॉज आई थिंक दैट जो यूथ को भा जाए, मतलब समझो कि वो हिट है. कार्तिक आर्यन, ऑनेस्टली आई हैव कम हियर टू सेलिब्रेट कार्तिक आर्यन सक्सेस. आई एम अ बिग फैन ऑफ हिज, आई लव हिज वर्क. प्यार की पंचनामा, कांची, इवन आकाशवाणी, आई थिंक कार्तिक आर्यन इज A1. Thank you. Thank you. All the best.
like finally इतने सालों बाद हमने एक milestone अचीव किया है और इतने कम टाइम में that I love it. Compliment. I think I got for my dance. Yeah. बहुत टाइम बाद somebody come and said कि ऐसे moves आपने कहाँ से सीखे? और मुझे honestly नहीं पता था कि मैं ये कर सकती हूँ, but मैंने किया है. So I think एक जो एक नया आपके feedback मिला है मुझे about the moves I've done, I will take that as the best compliment. म्यूजिक ना एक फिल्म का बहुत इंटीग्रल पार्ट होता है एंड आई फील कि हम हमारी पिक्चर का म्यूजिक इतना अच्छा था कि उससे हमें और ज़्यादा रिस्पॉन्स फुटफॉल इंटरेस्ट क्यूरियोसिटी बज क्रिएट हुई तो आई विल डेफिनेटली से द सॉन्ग्स हैड अ वेरी बिग हैंड टू प्ले इन इट बट इवेंचुअली कहानी अच्छी थी यार मतलब कहानी के बिना आई गेस वो हम गाने जो हाई पॉइंट अचीव भी होता ना वो फिर ड्रॉप हो जाता बट अब ये थर्ड फोर्थ वीक मतलब चलती जा रही है एंड द फिल्म इज नॉट ड्रॉपिंग इन बिजनेस which only goes to say that the product was really that good. Can we expect the 100 crore mark? I don't know whether you want to expect it or not. I want it for sure. So I am waiting. I have a creative which I already thought of ki jab 100 cross kar lenge tab main wo post karungi. So I am very ambitious. Of course banne chahiye, kyun nahi banne chahiye? But ye main thodi banaungi. Ab jo sir hai wo hi batayenge ki kya ho raha hai. But agar bani to International is doing very well. Yeah, I know. I heard that it's become a super duper hit in Pakistan as well and making a lot of money overseas as well. So I'm really glad. Yeah, so I'm really glad that we have that sort of reach now globally. When is it starting? When? Did you not come in already? I thought I was late. Karthik sir here? I'm not late! I'm breaking one more student ever the girl. Up next, Karthik pe khatam, aage. With, yaar, I would love to do films with everybody. Karthik, Sunny, Love Sir, everybody. So the more the merrier for me, I love them all. Negative laser, मैंने एक term coin किया है. और अब मेरा term चलेगा क्योंकि picture hit हो गई. It's called anti-hero. So I would be the anti-hero any day. At least in a Love Ranjan film, because बाकी तो लड़की होते हैं, तो क्या करूँ? आने वाले समय में, यार मैं जो भी करूँगी बहुत सोच समझ के करूँगी, क्योंकि इस टीम के साथ तो मज़े बहुत आते तो हम ये प्रोडक्ट करते रहते हैं। But अगर कुछ नया इंटरेस्टिंग नहीं हुआ, तो शायद मैं थोड़ा रुक के चूज करूँगी कि क्या करूँगी। But देखते हैं, I'm also waiting क्या आता है। हाँ जी हाँ पार्टी हमारी हम कभी भी आ जाएंगे आई सी यू बैक हो गया ना सोनू की टीवी की स्वीटी बहुत मज़ेदार फिल्म है और मैंने आज ही देखी है और मुझे बेहद पसंद आई दोनों दोस्तों की कॉमेडी कमाल थी एंड लगन जन सामने बहुत अच्छी फिल्म है बिल्कुल आधी बनी हुई है अभी आधी कंप्लीट करेंगे हम लोग नेक्स्ट मंथ दारू इंग्लिश बार चल कुड़ियाँ चल हो तैयार देसी दारू इंग्लिश बार छोटे छोटे पैग मार बे भी छोटे छोटे पैग मार छोटे छोटे पैग मार बे भी छोटे छोटे पैग मार थैंक यू सो मच आप की वजह से मैंने मुझे गाने मिले और आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑलमाइटी I'm so happy you guys are happy. You know, I'm glad you like you're liking my songs and God's been so kind to me. Thank you. Your another song is going to success, Bagi 2. Bagi 2, yes, it's doing as well. Yeah. You want me to sing that as yeah. well? Okay.
उन्हीं मीनी मियाँ को झुका के रख ले, गोरे गोरे गालों को छुपा के रख ले, एने करी ना किसी दे नाल प्यार, मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुटियार, मुंडिया तो बच के रही। थैंक यू, लव यू। हाँ जी, थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर हैविंग मी हियर। एक मैं स्नैपचैट बनाना ताडे सारे लिए, ठीक है? तुसी गाना गाना छोटे छोटे पैक, ठीक है? चल कुड़िए नी चलो हो तैयार, देसी दारू इंग्लिश बार, छोटे छोटे पैग मार बेबी, छोटे छोटे पैग मार, छोटे छोटे पैग मार बेबी छोटे। मैं सारी जिंदगी मीडिया लिखा, आज मीडिया मेरे लिखा रहा, आई एम सो हैप्पी, लव यू गाइस, लव यू, थैंक यू। बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, एक्साइटमेंट है। जितने रिस्पॉन्स आए हैं, जितने मैसेजेस आए हैं, जितने ट्वीट्स आए हैं, डीएम्स आए हैं, बहुत खुशी है। आई मीन रिएक्शन इतना अच्छा हुआ है फिल्म का, इतना प्रशंसा है कैरेक्टर्स की सबकी, एंड आई एम रियली हैप्पी। मतलब मैं शुरू में थोड़ा सा बहुत वो था कि हेजिटेंट था कि कहीं थिन लाइन थी, कहीं नेगेटिव ना लग जाए, कैरेक्टर ग्रे शेड था, बहुत मैनिपुलेटिव चीज़ें भी कर रहा था सोनू, बट इट ऑल वर्कड आउट देयर एंड आई एम रियली हैप्पी जिस तरीके से रिस्पॉन्स आया। अब तक का सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट आई थिंक लव रंजन सर के पापा ने मुझे दिया था। उन्होंने लास्ट सीन जो फिल्म में है जिसमें मेरा एक आंसू निकलता है, तो उन्होंने मुझे बोला था कि ये जो एक आंसू तुम्हारा निकला है ना, वो मोती की तरह दिलों को छुएगा सबके, तो उस मोती को संभाल के रखना। So, Kartik, पहले जो जिस तरह से आपको पिक्चर आई है और ये पिक्चर आई है, काफ़ी अच्छा बिजनेस किया है जी दोनों पिक्चरों में जी, तो ये जो सक्सेस था आपकी करियर को भी बहुत ज़रूरी था। बहुत ज़रूरी था यार, मतलब आई थिंक बॉक्स ऑफिस रिजल्ट, क्रिटिकल अक्लेम, थैंकफुली हमेशा रिव्यूअर्स मेरी तरफ उन्होंने हमेशा काम की तारीफ की है, ऑडियंस ने भी किया है, बट बॉक्स ऑफिस नंबर बहुत ज़रूरी है एक एक्टर की लाइफ में, जो इस फिल्म से मेरे को मिला है सोनू के टिटू की स्वीटी से, एंड आई एम रियली हैप्पी कि लोग अभी वो एक बैंकेबल एक्टर की तरह देखते हैं। जी जी आई थिंक मैं एक फिल्म बहुत सारी फिल्में ऐसी, लेकिन अगर एक फिल्म ऐसा कहना चाहूँ तो बर्फी एक फिल्म थी जिसको देख के ऐसा लगा था कि वो कैरेक्टर प्ले करने में बहुत मज़ा आता, एंड नो डाउट रणबीर कपूर ने तो बहुत ही अच्छी हमेशा से एक्टिंग अच्छी की, बट एक कैरेक्टर अगर ऐसे पूछा जाए तो वो बर्फी का रोल है। जी रियल में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, गिनती के मतलब दोस्त हैं, बहुत सारे नहीं बोले, जिसमें मैं किसी का टीटू भी हूँ और दूसरे का सोनू भी हूँ, तो एक से मैं सिचुएशन में हेल्प मांगता हूँ, एक से मैं हेल्प देता हूँ एक को, तो वैसा रहा है मेरे साथ, बट इस एक्सटेंड तक मैं कभी गया नहीं हूँ, बट आई एम श्योर अगर कुछ ऐसी सिचुएशन होगी तो मैं भी अपने दोस्त को एक खराब मैरिज से बचाने की कोशिश करूँगा। अजय सर के साथ सॉरी क्या क्वेश्चन था? जी कोई भी अनाउंसमेंट जो मेरे होंगे वो जल्दी ही होंगे, और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, मतलब शेयर करना चाहता हूँ आपसे कि क्या मेरी अगली फिल्म होने वाली है, बट राइट नाउ वी आर सेलिब्रेटिंग सक्सेस ऑफ सोनू के टिटू की स्वीटी, एंड आई कैन कमेंट ऑन एनीथिंग राइट नाउ। ये मैं पार्टी करूँगा उसके बाद फिर बताता हूँ आपको। ऑफकोर्स मतलब मैं ये टीम के साथ बहुत एक लगाव सा हो गया सबके साथ काम करने का, एंड होपफुली इन फ्यूचर भी काम करने का मौका मिलेगा तो डेफिनेटली साथ में काम करेंगे। Made it वाले ब्रैकेट में, yeah. I made it, I've arrived.
सर मतलब वो ऑडियंस का और इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है वो जवाब तो आई थिंक आई एम मतलब मैं खुद उस चीज़ को जज नहीं कर सकता बट आई एम रियली हाँ मैं फील ये कर रहा हूँ कि ऑडियंस से क्रिटिक्स से एंड सभी से मतलब आप सबसे या इंडस्ट्री से मेरे को जो जिस तरीके का रिस्पॉन्स आया है मैसेजेस आए हैं आई थिंक जिन लोगों के साथ मैं काम करने की इच्छा रखता था शुरू से उन लोगों के कॉम्प्लीमेंट्स आना मेरे लिए बहुत बड़ी बात है एंड एंड ऐसी होपफुली आगे भी फिल्में करना चाहूँगा तो मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि मैं खुद से मुँह से बोलूँ कि आई हैव अराइव्ड है ये सारी चीज़ें बट आई एम रियली हैप्पी विद द सक्सेस आई थिंक दे आर वेरी नेचुरल एक्टर्स रणवीर सिंह एंड रणबीर कपूर स्पेशली मतलब बहुत नेचुरल और वरुण मासी हीरो एकदम ही बट इस ब्रैकेट में आने के लिए भी मतलब उन्होंने बहुत सारी फिल्में ऐसी दी हैं जो बहुत बड़ी हिट रही हैं एंड ठीक है सोनू के डिटू की स्वीटी ये एक सक्सेस है बट ये मेरे को और ज़्यादा ऐसी सक्सेस इसके बाद भी चाहिए बट ये एक चीज़ अच्छी है कि जो कंपेरिजन हो रहे हैं उसमें अच्छे एक्टर्स के साथ नाम जोड़ा जा रहा है मेरा भी सो आई एम रियली हैप्पी विद दैट ये आपने कार्तिक वाली बात कही ये कार्तिक वाली बात कही है जी कार्तिक हमारा ऐसे ही है ऐसे ही हूँ मैं आपका कार्तिक ऐसे ही है पर आज जी इंतजार कराया हमने मतलब देखो कार्तिक यही अंधेरा हो गया इन्होंने मैं बताता हूँ पार्टी पहले रख ली मैं अपनी एक्चुअली मेरी मम्मी यहाँ पे आ रही थी और उनकी मतलब वो थोड़ी डिले हो गई आने से हेलो ठीक है तो हाँ मैं इसलिए थोड़ा सा क्षमा चाहता हूँ अगर मैं लेट हुआ हूँ थोड़ा सा मैं वेट कर रहा था मैं अपनी मम्मी को पिक करने गया था सक्सेस पार्टी के लिए एंड बस उस तरीके उसके लिए मैं थोड़ा सा लेट हो गया पर आप लोग ने शायद खाना खा लिया होगा यार आई एम रियली हैप्पी कि वर्ल्ड वाइड भी सक्सेस फिल्म को बहुत मिल रही है मतलब हर कॉर्नर से फिल्म को इतना प्यार मिल रहा है चाहे वो इंडिया में हो बाहर हो इनफैक्ट कई ऐसी जगह हैं जहाँ पे मतलब शोज अलग से लगवाए गए हैं जहाँ पे रिलीज नहीं हुई थी फिल्म तो वो बहुत एक बड़ी बात है और सक्सेस वाली बात होती है एक फिल्म के लिए सो आई एम रियली हैप्पी कि ऐसा वर्ल्ड वाइड एक रिकग्निशन मिल रहा है फिल्म को और आई एम जस्ट हैप्पी यार आई एम इन अ वेरी हैप्पी स्पेस एंड आई वॉन्ट टू कंटिन्यू सेलिब्रेटिंग सक्सेस टेबल हटा दे पंजाब वाले हम मतलब हमारे तो रगों में वो चीज़ है जो इस फिल्म में दिखाई गई है बट ऑन अ सीरियस नोट आई थिंक इट्स अ फैंटास्टिक फिल्म एंड ऑल ऑफ माय फ्रेंड्स एंड इट्स जस्ट वेल ओ ये कितने अच्छे हैं फिल्म में इन्होंने बहुत अच्छे से नहीं नहीं ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स नहीं नहीं बट बहुत अच्छी फिल्म है यार एंड एवरीवन डन सो वेल एंड सो हैप्पी टू सी द फिल्म मैं इनफैक्ट बताना चाहूँगा अरे नहीं वेरी गुड है फिल्म एब्सोल्युटली थैंक यू कांग्रेचुलेशन बढ़िया सो वैभव है मैंने चंडीगढ़ में फिल्म देखी थी वी वर शूटिंग देयर एंड आई वेंट ऑन अ 5 o'clock शो एंड वाज फुल एंड द ऑडियंस वर लाइक रियली हूटिंग एंड क्लैपिंग विच वॉज सच अ गुड साइट टू सी बिकॉज सोनू की टीटो की स्वीटी जैसी फिल्में हमारी फुकरे इन जैसी फिल्मों को जो रिस्पॉन्स मिलता है इट्स सो ओवरवेलमिंग टू सी द ऑडियंस रिस्पॉन्स लाइक दैट एंड इट इज अमेजिंग टू सी द नंबर्स एट दीज फिल्म्स आर डूइंग सो अपकमिंग प्रोजेक्ट इज अ फिल्म दैट वी कंप्लीटेड इट्स इन पोस्ट प्रोडक्शन राइट नाउ विच इज कॉल्ड फ्राइडे विच हैज गोविंदा सर एंड मी इन इट दैट कम्स आउट लेट दिस ईयर एंड करंटली आई एम शूटिंग फॉर अर्जुन पटियाला विच इज दिनेश विजयन जी एंड जी सी फिल्म directed by Rohit Jugraj and has Diljit Dosanjh and Kriti Sanon and me. So I'm very very excited for that and that's in process of shooting right now. Thank you. Deso aap? So, मुझे जब स्क्रिप्ट ही सुना था तब से ही पसंद थी तो आई थिंक सो आई वाज वेटिंग रिस्पॉन्स इतना अच्छा आया वी वर होपिंग कि अच्छा होगा
But this kind of response we never expected. So we really, really are very thankful to everybody who's seen the movie, loved the movie. So thank you to all of them. One best compliment you get from someone or your industry friends. In fact, मुझे पीकी भी दोनों में इतना response नहीं आया जितना मुझे इस movie में आया है. और best compliment ये था that my character, that I, you know, expression queen and सारे shades of character मैंने इस किरदार में निभाए. So I was very happy. What next? I have signed a film. I can't talk about it yet, lekin I hope you'll hear from it soon. About what? About the film. Film तो आप सबने देखी है. आपको पता है ये कैसी है? अच्छा दूसरी अभी मुझे बोला है कि अभी ना बोलूँ, लेकिन वो आ ही जाएगा बाहर. कैरेक्टर जैसे मैंने अभी तक से निभाया उससे बहुत अलग है. अगेन अभी पता चल ही जाएगा. काम बाम पता चल जाएगा. सब कुछ स्क्रिप्ट बता दूँ, स्टोरी बता दूँ क्या. Global Advertiser for innovative outdoor solutions. Global as a company, it has never compromised on its service quality and commitment, and that is the reason our clients do keep on coming again and again to us for our service. The mission of the company is to rise on the graph of betterment for every campaign handled by us. Sir, aapki film The Great Leader aa rahi hai, is par kuch roshni daliye. रोशनी लीडर के साथ अपने आप चलती है, और हम क्या रोशनी डालेंगे उसके ऊपर. एक बहुत ही अच्छा विषय है इस फिल्म का, महिलाओं के प्रति जो है समाज में आजकल और कई गांवों में कई क्षेत्रों में अत्याचार होता है, उनको बढ़ावा नहीं दिया जाता. इसी के दायरे में ये कहानी बनी गई है. हीरो के पिता की भूमिका हम निभा रहे हैं और हमारी पत्नी जया जो है वो हमारी पत्नी का रोल कर रहे हैं. तो ये एक हिंदी वर्जन है, तो मुझे बड़ा गर्व है कि मैं इस फिल्म में काम कर रहा हूँ. द ग्रेट लीडर फिल्म के निर्माता दीपक सावंत हैं, जो पिछले 45 वर्षों से आपके मेकअप आर्टिस्ट हैं. लोग जानना चाहते हैं कि शूटिंग पर दीपक सावंत आपकी नज़र में मेकअप आर्टिस्ट होते हैं या निर्माता. ये मेकअप आर्टिस्ट पहले मेकअप हमारा करते हैं, उसके बाद ये निर्देशक बन जाते हैं. इस फिल्म की सफलता के लिए आप दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे? ग्रेट लीडर जो है वो जा करके देखें, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएगी और आपको सराहनीय लगेगी. दीपक जी की फिल्म के लिए ग्लोबल एडवर्टाइजर्स ने बहुत सपोर्ट किया है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? हाँ, जिन लोगों ने इनको सपोर्ट किया है उनको हम धन्यवाद देते हैं, और इसी तरह उनको सहायता बनी रहे ताकि ऐसी फिल्मों का प्रचार हो, और उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और अभिनंदन और स्नेह और आदर. ग्लोबल एडवर्टाइजर फॉर इनोवेटिव आउटडोर सॉल्यूशंस.